नमस्कार दोस्तों, मैं विनय सैनी हमारे यूट्यूब चैनल भूमिका एजुकेशन टेक चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे एसएससी सीएचएसएल 2019 के टाइपिंग टेस्ट के रिज़ल्ट की। तो देखिए दोस्तों, आज 15 जनवरी 2022 हो चुकी है। एसएससी ने अभी तक भी एसएससी सीएचएसएल 2019 टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग अभी तक कुछ भी नोटिफिकेशन नहीं डाला है, क्योंकि दोस्तों आप जब जिन जिन स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दिए उनको पता है कि एसएससी ने इस वैकेंसी को पहले से ही 3 साल लेट कर दिया है। अब तक इस वैकेंसी को 3 साल हो चुके हैं। अभी भी दोस्तों आपका रिज़ल्ट आने के बाद आपका डीवी होगा। डीवी के बाद में आपकी फाइनल लिस्ट तैयार होगी, फाइनल कट ऑफ छूटेगी, उसके बाद में आपको पोस्ट डाली जाएगी, उसके बाद में आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी। तो दोस्तों अभी भी इसमें बहुत सारा एसएससी टाइम लगा देगी, क्योंकि इस वैकेंसी को एसएससी बहुत ज़्यादा लेट कर रही है। तो सभी दोस्तों को, वो जिन जिन स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दिए उन सबको बहुत ही ज़्यादा रिज़ल्ट का वेट करना पड़ रहा है। तो दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा कि इसका रिज़ल्ट एग्जिट कब तक आएगा, कब इसका नोटिफिकेशन आएगा, कब कितनी डेट तक इसका रिज़ल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो हम बात करते हैं दोस्तों सीएचएसएल 2019 के टाइपिंग टेस्ट के रिज़ल्ट के बारे की। आपका टाइपिंग टेस्ट 3 नवंबर 2021 को संपन्न हुआ था, जिसकी 3 पारियों में आपकी टाइपिंग करवाई गई थी। तो अभी तक इसका, वैसे तो एसएससी टाइपिंग का रिज़ल्ट जो पहले वाले रिज़ल्ट्स को देखे 18 की छोड़ को, तो 40 से 50 दिन के अंदर आपकी एसएससी टाइपिंग के रिज़ल्ट को जारी कर देती है। लेकिन दोस्तों आपके सीएचएसएल का अभी जो टाइपिंग हुआ था 3 नवंबर का, आज 15 जनवरी 2022 हो चुकी है। अब तक आपका रिज़ल्ट नहीं तो रिज़ल्ट डाला है, नहीं कोई नोटिफिकेशन डाला गया है। तो दोस्तों या तो आपको 25 जनवरी तक इसके रिज़ल्ट टाइपिंग के प्रति कोई भी नोटिफिकेशन डाल दिया जाएगा, जिसमें आपको एक निश्चित डेट दे दी जाएगी कि आपका रिज़ल्ट इतनी डेट तक जारी कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि एसएससी ने रिज़ल्ट की पूरी तैयारी कर ली है। अब रिज़ल्ट पूर्णतः रूप से तैयार हो चुका है और 30 जनवरी 2022 तक आपको रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों एसएससी ने जो पहले जैसे कार्य पे कर रही थी, पहले जैसे लॉकडाउन लग गया था, उसकी वजह से थोड़ा एसएससी का काम ढीला ढाला हो गया था। लेकिन अभी भी जैसे लॉकडाउन लगने की संभावना चल रही है, तो कई स्टूडेंट्स के ये क्वेश्चन दिमाग में आता है कि हमारा रिज़ल्ट लॉकडाउन की वजह से लेट तो नहीं हो जाएगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दोस्तों अभी एसएससी का पूर्णतः रूप से स्टाफ काम कर रहा है और आपका सीएचएसएल टाइपिंग टेस्ट 2019 का रिज़ल्ट पूर्णतः रूप से तैयार कर लिया गया है। आपके बस कुछ ही दिनों में आपका रिज़ल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों अगर लॉकडाउन भी लग जाएगा तो आपका रिज़ल्ट नहीं रोका जाएगा, क्योंकि आपका रिज़ल्ट पूरी तरह रूप से तैयार हो चुका है। क्योंकि अभी जो एग्ज़ाम हो रही है उनका रिज़ल्ट रुक सकता है, लेकिन सीएचएसएल की टाइपिंग तो 3 नवंबर 2021 को ही संपन्न हो चुकी है और इसका लगभग रिज़ल्ट भी तैयार हो चुका है और बहुत ही जल्द आपको रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। हो सकता है दोस्तों कि कल ही आपको रिज़ल्ट मिल जाए या आज शाम को, रात को लेट भी आपको रिज़ल्ट देखने को मिल सकता है। लेकिन आपको हम बता रहे हैं हमारे अनुमानित डाटा आंकड़ों के अनुसार, मैं आपको बताता हूँ कि 30 जनवरी तक या 30 जनवरी से पहले आपको आपका रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। जैसे ही दोस्तों रिज़ल्ट के लिए कोई नया नोटिफिकेशन या रिज़ल्ट जारी होगा, हम जैसे ही हम आपको सूचना मिलेगी हम आपको सूचित कर दिए गए। तो दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि आपका टाइपिंग का रिज़ल्ट कब तक आएगा। उम्मीद है मुझे कि आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ हेल्प मिल गई होगी, जो आपके टाइपिंग टेस्ट के रिज़ल्ट के प्रति आपकी जो चिंता थी उसको दूर कर दिया है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस आपको मैं यही बताना था कि ये टाइपिंग का रिज़ल्ट कब तक आना है। अगर फिर भी दोस्तों 30 जनवरी तक ये रिज़ल्ट नहीं डाला जाता है तो हम ट्वीट के माध्यम से सभी स्टूडेंट एक साथ ट्वीट करेंगे, जिसका हम 1 फरवरी या 2 फरवरी का टारगेट रखेंगे। तो उस ट्वीट में हम सब एक साथ एसएससी डिपार्टमेंट में ट्वीट करेंगे कि एसएससी सीएचएसएल टाइपिंग 2019 का रिज़ल्ट डाल दिया जाए। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम इतने ही चर्चा करेंगे। नेक्स्ट मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए अपडेट के साथ। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो आपको बेल आइकन दिखाई दे रही है उस पर ऑल नोटिफिकेशन पे
क्लिक कर लीजिए ताकि हमारा जो भी नया नोटिफिकेशन या वीडियो आए वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों। नए अपडेट के साथ हम मिलेंगे आपको नए वीडियो में। और जैसे ही एसएससी का नया अपडेट आएगा CHSL 2019 के प्रति, तो हम उस वीडियो में आपके सबसे पहले होंगे। और साथ में आपको एसएससी के अदर नोटिफिकेशन के साथ भी हम